जो चोर गाड़ी चोरी कर कर ले जाते हैं, उन गाड़ी को आज हम देखेंगे कैसे उन गाड़ी का कचूमर निकलता है। चलो देखते हैं चोर की गाड़ी कौन सी है। अरे भाई, इतनी ढेर सारी गाड़ी में से कैसे पहचानेंगे कि चोर की गाड़ी कौन सी है। हमें लगता है कि यही चोर की गाड़ी है, लेकिन इसे देखने से बड़े बड़े सेलिब्रिटी को सब लोग लाइक करते हैं। आज देखते हैं कि माँ के लिए कौन कौन लाइक करके और चैनल सब्सक्राइब करके कमेंट में यह वाला इमोजी भेज। अरे इसका तो कचूमर निकल गया भाई, लाइक